तो देखिए फ्रेंड्स, अभी आप देख रहे हैं यहाँ एक नया फार्म बन रहा है और खूंटी वूंटी सब लग गया है। ये तो अभी JMM का 3x3 स्क्वायर वाला एंगल लगा हुआ है और बीच में आप भी देख सकती है राउंड वाला एंगल लगा हुआ है। और इधर और थोड़ा मट्टी भरना है। देखिए इधर साइड से तो दिख नहीं पाएगा और दूसरा चाहिए। पूरा जितना सब इनका ये फार्म का ओनर और वर्कर सब पूरा काम में पूरा बिजी है। अभी काम कर रहे हैं, पूरा मेहनत से जी जान लेकर काम कर रहे हैं।